जय हिंद दोस्तों। कैसे हैं आप सभी लोग। आशा करता हूं आप सभी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और मौज कर रहे होंगे। एक बार हम पुराने टॉपिक पर चलते हैं। पुराना टॉपिक हार्ट से रिलेटेड बातें कर रहे थे। हार्ट की आंतरिक संरचना, बाहरी संरचना, सर्कुलेटरी सिस्टम, ब्लड प्रेशर, इन सब की हमने क्या कर ली थी, चर्चा कर ली थी। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, एक बार जाकर जरूर देखें। और आज हम बात करेंगे हार्ट साइकिल पे, हृदय चक्कर पे बात करेंगे। और इस हृदय चक्कर को हम कहते हैं कार्डियक साइकिल। क्या कहते हैं? कार्डियक साइकिल कहते हैं। और ये जो कार्डियक साइकिल होती है उसके लिए हम बात करें या हार्ट के लिए कहें तो पुरानी वीडियो में भी हमने बताया था कि हार्ट जो होता है वो किसी भी जीव का एक इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है। क्योंकि हार्ट जो होता है वो बिना रुके कार्य करता है। या जीवन जब शुरुआत होता है या जीवन के शुरुआती दौर से जीवन के अंतिम दौर तक अगर कोई अंग बिना रुके कार्य कर रहा है तो वो कौन कर रहा है? हार्ट कर रहा है। अगर हार्ट रुक गया तो इंसान खुद रुक जाता है। इसीलिए अपन कहते हैं सबसे व्यस्त अंग अगर कोई है बॉडी का तो वो कौन है? हार्ट है। समझ रहे हो बात को? इसीलिए हम हार्ट को सबसे बिजी ऑर्गन के रूप में लेके जाते हैं। एक बार सब सो सकते हैं, यहाँ तक कि ब्रेन भी सो सकता है आपका, जिसमें सोचने समझने की शक्ति होती है, लेकिन हार्ट नहीं सोता है। वो 24 घंटे काम करता है। ऐसा नहीं है एक सेकंड भी रुक जाए। 24 आवर्स वर्क कौन कर रहा है? हार्ट कर रहा है। ये जो हार्ट होता है इसके अंदर कुछ चक्कर चलते हैं। या अपन ने बताया था कि हर एक बीट के अकॉर्डिंग ब्लड को क्या किया जाता है? पंप किया जाता है। और उस ब्लड को पंप करने के लिए एक बीट की आवश्यकता होती है या स्पंदन की आवश्यकता होती है। और अपन ने कहा था कि 1 मिनट में 72 बार पंप करता है। और उस 72 बार पंप करने के अंतर्गत वो कुछ ब्लड को क्या करता है? पंप करता है। ऐसी अपन ने कहा था कि एक बीट में 70 ml ब्लड को पंप करता है। तो उसी प्रकार 72 धड़कन के अंदर कितने ब्लड को पंप करता है? 5000 कुछ ml को पंप करता है। तो ये जो पंप करने का जो प्रोसेस होता है वो कुछ चक्कर्स के दौरान होता है। और हृदय चक्कर अपन उसे कह सकते हैं कि एक स्पंदन के आरंभ होने से पहले तथा दूसरी स्पंदन के आरंभ होने तक के समय को हम क्या कहते हैं? हार्ट साइकिल कहते हैं, हृदय चक्कर कहते हैं। एक शुरुआत हुई और उसके द्वारा जो अगली शुरुआत होगी ना, एक बीट स्टार्ट हुई उसके बाद में जो दूसरी स्टार्ट होगी ना, उसके बीच के समय को हम क्या कहते हैं? हृदय चक्र कहते हैं। एक हृदय चक्र के पूर्ण होने में लगभग 0.8 सेकंड का समय लगता है। कितना लगता है? 0.8 सेकंड का समय लगता है। और ये जो समय होता है ना, ये कुछ पोर्शंस में डिवाइड होता है। या मैं कहूं कि ये जो समय है वो 4 प्रावस्थाओं में डिवाइड होता है। कैसे होता है उनकी बात करेंगे। उससे पहले हम बात करें हृदय चक्र की प्रमुख 2 अवस्थाएं होती है। यानी यही 2 अवस्थाएं ऐसी होती है जो 0.8 सेकंड समय तय करती है। और ये जो 2 अवस्थाएं होती है ये आगे चल करके 4 प्रावस्थाओं में विभाजित हो जाती है। उसी प्रकार अपन इन 2 अवस्थाओं में बात करें तो एक विश्राम अवस्था होती है, जब हृदय क्या करता है? विश्राम करता है। अब आप कहोगे सर आप तो ये कह रहे हो कि वो तो व्यस्त ऑर्गन है, कभी विश्राम नहीं करता, कभी सोता नहीं है, हमेशा काम कर रहता है, 24 के 24 घंटे काम करता है, तो ये विश्राम कब करता है? विश्राम तब करता है जब ये ब्लड को एक्सचेंज करता है, एक पार्ट से दूसरे पार्ट में भेजता है, तो ये भरता है वापस से, प्रोसेस तो जारी रह रहा है। तो इस विश्राम अवस्था को अपन क्या कहते हैं? अनुशीतलन कहते हैं या डायस्टोल अवस्था कहते हैं। अगर आपने बीपी वाला टॉपिक देखा है तो उसमें अपन ने बताया था कि ब्लड प्रेशर को जब हम नापते हैं तो जब एक बेल्ट बांध दिया जाता है, जो पट्टी नुमा संरचना होती है दाहिने हाथ पर बांध दी जाती है स्टेथोस्कोप की सहायता से, जब उसको सुनते हैं तो पहली जो ध्वनि सुनाई देती है वो अपने पास में कौन सी होती है? सिस्टोल। और जो अंत जहां बंद हो जाता है, विश्राम हो जाता है, वो कौन सा होता है? डायस्टोल। तो विश्राम करने की जो अवस्था होती है उसे हम क्या कहते हैं? अनुशीतलन या डायस्टोल अवस्था कहते हैं। एक होती है संकुचन अवस्था जिसमें वो पंप करता है, ठीक है। और पंप करने वाली अवस्था को हम क्या कहते हैं? परकुंचन कहते हैं, सिस्टोल कह सकते हैं। इसी 2 प्रावस्थाओं को हम 4 प्रावस्थाओं में डिवाइड करते हैं। एक होता है आलिंदों का अनुशीतलन, जब आलिंद किस में रहेंगे? विश्राम अवस्था में।
यानी आलिंदों की डायस्टोल प्रावस्था रहेगी। तो आलिंद किस में रहेंगे? विश्राम अवस्था में, काम नहीं करेंगे। दूसरा है आलिंदों का परकुंचन, अर्थात आलिंद किस अवस्था में रहेंगे? संकुचित अवस्था में रहेंगे। एक रहेगा निलयों का परकुंचन, जब निलय क्या रहेंगे? संकुचित रहेंगे। और एक रहेगा निलय का अनुशीतलन, जिसमें निलय वापस किस में आ जाएंगे? विश्राम अवस्था में आ जाएंगे। और जब निलय विश्राम अवस्था में आ जाएगा तो वापस से फिर अपने पास में वही प्रोसेस दोहरा दी जाती है। आलिंदों के अनुशीतलन में करीब 0.7 सेकंड का समय लगता है। कितना लगता है? 0.7 सेकंड का। वही आलिंदों के परकुंचन में कितना समय लगता है? 0.1 सेकंड का। नीलों के परकुंचन में करीब कितना लगेगा? 0.3 सेकंड का। और वही नीलों के अनुशीतलन में बात करें तो कितना समय लगता है? 0.5 सेकंड का। और ये पूरा टोटल मिलाकर के जो समय लगता है वो कितना होता है? 0.8 सेकंड का। हम अभी अवस्थाओं को समझने के लिए अपन एक छोटा सा हार्ट की शेप, या हार्ट की शेप ना कह करके 4 भागों में बांट करके इसको समझ लेते हैं, क्योंकि 4 भाग अपन ने पढ़ा दी। और हार्ट की संरचना अपन प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके हैं, तो एक बार वहां जाकर के समझोगे कि किस प्रकार से ब्लड एंटर करता है, क्या मार्ग होता है, तो ज्यादा समझ में आएगा। तो यहां अपन ने इस हार्ट को 4 कोष्ठकों में डिवाइड करते, क्योंकि 4 कमरे बनाने थे, 4 कमरे बना दिए। एक हो जाएगा अपने पास में राइट एट्रियम, एक हो जाएगा अपने पास में राइट एट्रियम, एक हो जाएगा अपने पास में राइट वेंट्रिकल। समझ गए बात को? समझ गए बात को? एक हो गया राइट एट्रियम, एक हो गया लेफ्ट एट्रियम, एक हो गया राइट वेंट्रिकल और एक हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल। अब अपन पहले पढ़ते हैं आलिंदों के अनुशीतलन को, जब आलिंद विश्राम अवस्था में रहते हैं। और हमें पता है जब आलिंद विश्राम अवस्था में रहेगा तो यहां प्रेजेंट 2 कपाट होते हैं। इसको हम ट्राइकैस्पिड कहते हैं और इसको हम बाइकैस्पिड कहते हैं। और हमें पता है जब आलिंद विश्राम अवस्था में है तो इसके अंतर्गत यहां से अगर महाशिरा से क्या आता रहेगा? ब्लड आता रहेगा। और अपन ने कहा था राइट एट्रियम के अंतर्गत जो ब्लड आएगा वो कौन सा आएगा बेटा? अशुद्ध आएगा। और वहीं लेफ्ट एट्रियम के अंतर्गत ब्लड कौन सा आता जाता है? शुद्ध आता जाता है। अर्थात ये कह सकते हैं विश्राम अवस्था के अंतर्गत ये ब्लड को भरते रहते हैं। जैसे अपन एक बाल्टी को भरते हैं ना, वैसे ही एट्रियम जो होते हैं वो आपस में भरते रहते हैं। और जब ये पूर्ण रूप से भर जाते हैं तो ये नीलों पर दबाव डालते हैं। किस पर दबाव डालेंगे? नीलों पर। या ये कह सकते हैं जब एट्रियम पूर्ण रूप से भर जाते हैं तो बाइकैस्पिड और ट्राइकैस्पिड कपाटों पर दबाव पड़ते हैं। और जब दबाव पड़ेगा तो परकुंचन स्टार्ट हो जाता है। और जैसे ही दबाव पड़ेगा तो ये खुल जाते हैं। बाइकैस्पिड और ट्राइकैस्पिड कपाट क्या हो जाएंगे? खुल जाएंगे। और जब कपाट खुलेंगे तो ब्लड कहां आ जाएगा? आरवी में। अभी तक ब्लड आ रहा था तो वो प्रावस्था क्या थी? अनुशीतलन। और जैसे ही कपाट खुलते हैं और ब्लड कहां आ जाता है? वेंट्रिकल में आ जाता है, तो परकुंचन स्टार्ट हो जाता है। मैंने क्या कहा? आ रहा है विश्राम अवस्था में, खाली कर रहा है, क्या होगा? संकुचन। क्योंकि हम बाल्टी को एक एक मग्गे से भरे तो वो टाइम लेगी। समझ रहे हो बात को? और पूरी बाल्टी को खाली करेंगे तो टाइम नहीं लेगी। इसलिए इनको खाली होने में ज्यादा समय नहीं लगता है। इसलिए अपन क्या कहते हैं? आलिंदों के परकुंचन में 0.1 सेकंड का समय लगता है, क्योंकि ऊपर से नीचे डाल रहे हैं ना कि नीचे से ऊपर लेके जा रहे हैं। अगर ऊपर से नीचे डालते हैं तो समय क्या लगता है? कम। और जबकि नीचे से ऊपर की ओर डालते हैं तो समय क्या लगता है? ज्यादा। फोर्स क्या लगता है? ज्यादा। इसलिए एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम में परकुंचन प्रोसेस में 0.1 सेकंड में ब्लड को कहां खाली करेंगे? वेंट्रिकल में। अब वेंट्रिकल में आ गई। अब जैसे ही वेंट्रिकल आएगा, वेंट्रिकल भर जाएगा। और वेंट्रिकल भरेगा तो बाइकैस्पिड ट्राइकैस्पिड कपाट क्या हो जाएंगे? बंद। क्योंकि वापस नहीं जा सकता ब्लड, क्योंकि ये उल्टा बना हुआ है। अब यहां पे दबाव बढ़ेगा। अब जब यहां दबाव बढ़ेगा तो इनको खाली करना पड़ेगा। अब इनको खाली करने के लिए 2 कपाट और होते हैं। एक यहां से लेफ्ट वेंट्रिकल से निकलता है जिसे अपन महाधमनी एरोटा कपाट बोलते हैं।
और एक यहां से राइट वेंट्रिकल से निकलता है जो मिलता है फुफ्फुस में जाकर के, जिसमें पास में फुफ्फुसीय धमनी पुल्मोनरी वॉल्व होता है। तो यहां जैसे ही परकुंचन प्रोसेस होता है, खाली करने की बारी आती है, तो राइट वेंट्रिकल तो किसको देगा? फुफ्फुसीय धमनी को, और लेफ्ट वेंट्रिकल किसको देगा? महाधमनी को। राइट वेंट्रिकल पुल्मोनरी वेन को देकर के कहां भेज देगा? लेफ्ट एट्रियम, लंग्स के पास भेज देगा। और वही लेफ्ट वेंट्रिकल महाधमनी को भेज करके संपूर्ण शरीर में भेज देगा। तो ये क्या हुआ? परकुंचन। अब जैसे ही परकुंचन की प्रक्रिया में कितना समय लेगा? 0.3 सेकंड का। समझ गए? अब ये 0.3 सेकंड खाली करने में लगा दिया, तो वापस से जब ये खाली हो जाएगा तो सीधी सी बात है, आलिंदों में तब तक रुधिर आ चुका होगा। यहां से कपाट क्या हो जाएंगे? बंद हो जाएंगे। कौन से कपाट? फुफ्फुसीय धमनी वाला और महाधमनी वाला। अब क्या होगा कि जैसे ही ये दोनों कपाट बंद होंगे तो ये क्या हो जाएगा? खाली। अब ये क्या है? विश्राम अवस्था में। किसमें आ जाएगा? विश्राम अवस्था में। अब जब ये विश्राम अवस्था में आएगा तो कहां से ब्लड आएगा? ऊपर से ब्लड आएगा। इसलिए इसमें कितना समय लग जाएगा? 0.3 सेकंड का। कितने सेकंड का? 0.5 सेकंड का समय लग जाएगा। और इस प्रकार से ये टोटल समय बन जाता है, ये 7, 8, 3, 11 और 5, 16, 0.16 सेकंड बन जाती है। लेकिन इसका अनुशीतलन और इसका अनुशीतलन, अर्थात आलिंदों का अनुशीतलन और नीलों का अनुशीतलन टोटल मिलाकर के हम कितना काउंट करते हैं? 0.4, क्योंकि 0.7 ये है, 0.5 ये है, कितना हो गया? 12 को काउंट करके कितने लेते हैं? 0.4 सेकंड। वहीं आलिंदों के परकुंचन में जितना समय लगा काउंट होगा, नीलों के परकुंचन में जितना समय लगा काउंट होगा। इसलिए अपन कुछ इस प्रकार से इसको लिख सकते हैं, 0.4 प्लस 0.1 प्लस में 0.3, टोटल हो गया 0.8 सेकंड का समय। तो कह सकते हैं एक हृदय चक्र को पूर्ण होने में कितना समय लगता है? 0.8 सेकंड का समय लगता है। दोबारा समझ लीजिए, लेफ्ट एट्रियम कहां भेजेगा? जब यहां दबाव बढ़ जाएगा, दोनों कपाट खुल जाएंगे, कहां आ जाएगा? नीचे आ जाएगा। नीचे आएगा तो सीधी सी बात है, यहां से परकुंचन खत्म हुआ तो परकुंचन कहां स्टार्ट हो जाएगा? वेंट्रिकल में। अब वेंट्रिकल के अंदर जब परकुंचन बढ़ेगा तो सीधी सी बात है, कौन से कपाट खोलेगा? फुफ्फुसीय धमनी कपाट और महाधमनी कपाट। तो ब्लड कहां भेज देगा? इन दोनों के पास में। जब ये दोनों खाली चले जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा? खाली। तो ये विश्राम अवस्था में आ जाएगा और फिर वापस से आ जाएगा। तो ये प्रोसेस क्या होता है? चलता रहता है, 24 आवर्स चलता है, 0.8 सेकंड के अकॉर्डिंग चलता रहेगा। 0.8 सेकंड में एक बार हुआ, फिर 0.8 सेकंड में, फिर 0.8 सेकंड में, ऐसे 24 आवर्स में वो क्या होता है? चलता रहता है, बिना रुके काम करता रहता है। तो इस प्रकार से अपन हृदय चक्र को सुनते हैं। अब इसमें एक होता है हृदय ध्वनि, एक होता है हृदय ध्वनि, जिसे अपन हार्ट साउंड कहते हैं। अब देखो होता क्या है कि यहां पर ट्राइक एस्पिड और बाइक एस्पिड कपाट थे, खुल भी रहे थे और बंद भी हो रहे थे। वैसे ही अपने पास में यहां पर भी दो कपाट थे, एक फुफ्फुसीय धमनी कपाट और एक महाधमनी कपाट। चारों दो कपाट साथ में काम कर रहे थे। तो जब बाइक एस्पिड और ट्राइक एस्पिड कपाट बंद होते हैं तो उस समय आवाज सुनाई देती है लब के रूप में। किसके रूप में सुनाई देती है? लब के रूप में। और जब महाधमनी व फुफ्फुसीय धमनी कपाट बंद होते हैं तो उस समय धमनी सुनाई देती है डुब के रूप में या डब के रूप में। तो इस प्रकार से हृदय ध्वनि कितनी होती है? 2। तो हार्ट साउंड कितने होते हैं? 2, लब और डब या लुब और डुब। समझिए बात।